देश के तेलंगाना राज्य में एक ऐसा मामला सामने आया है जिसे सुनकर हर कोई हैरान है। जिसने भी ये खबर सुनी है वो हंस हंस कर लोटपोट हो गया है। दरअसल में तेलंगाना के एक जेल में दो मुर्गे पिछले 25 दिनों से जेल में बंद हैं और अपनी रिहाई का इंतजार कर रहे हैं। जी ठीक सुना है आपने, दो मुर्गे पिछले 25 दिनों से जेल में बंद हैं। दरअसल में कुछ सट्टेबाजों के चलते इन मुर्गों को भी पकड़कर जेल में डाल दिया गया था। जिन सट्टेबाजों को इन मुर्गों के साथ पकड़कर जेल में लाया गया था वो तो जमानत पर कब का छूट गए, लेकिन ये मुर्गे जेल में ही बंद हैं। यह मामला तेलंगाना के खम्मम जिले का है। यहाँ मिंदीगोड़ा पुलिस स्टेशन के अंदर यह दो मुर्गे पिछले 25 दिनों से लॉकअप में बंद हैं। बता दें कि यहाँ की लोकल पुलिस ने इन्हें बीती 10 जनवरी को पकड़कर जेल में बंद किया था। दरअसल में पूरा मामला ये है कि संक्रांति त्योहार के दौरान मुर्गों की लड़ाई का खेल चल रहा था, जिस पर सट्टेबाजों ने सट्टेबाजी की थी। पुलिस ने इन सट्टेबाजों पर छापेमारी की तो मौके से 10 लोगों को गिरफ्तार किया। इसके साथ ही पुलिस ने दो मुर्गे और एक बाइक भी जब्त की। इसके कुछ दिन बाद सट्टेबाज तो जमानत लेकर जेल से रिहा हो गए, लेकिन मुर्गों पर कोई भी अपना दावा अभी तक नहीं बोलने आया। इसलिए पुलिस ने मुर्गों को मामले के सबूत के तौर पर थाने में बंद कर रखा है। इस बारे में पुलिस का ये कहना है कि इन मुर्गों को सिर्फ मामले की सुनवाई के बाद ही छोड़ा जा सकता है। मुर्गे को छोड़ने के आदेश मिलने के बाद ही इनकी बोली लगेगी और जो जितनी ज्यादा बोली लगाएगा उनको ये दोनों मुर्गे दे दिए जाएंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो हमारे फेसबुक पेज पर लाइक करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। जो कहीं नहीं वो यहाँ है, जो सही है वो यहाँ है, जो देश दुनिया में है वो यहाँ है, एक स्पष्ट सोच यहाँ है, हर परिवर्तन की खबर यहाँ है, हर लोगों की बुलंद आवाज यहाँ है, राजनीति खेल फिल्म उद्योग विज्ञान की हर बात यहाँ है, हर अधिकारों की बात यहाँ है, अन्याय के खिलाफ संघर्ष यहाँ है, हर कर्तव्यों की बात यहाँ है, यहाँ है lalluram.com, सच कहेंगे लल्लूराम। खबर भी सरोकार भी, हर कदम हर डगर हर मोर्चे पर तैयार भी, पक्ष हो या विपक्ष बात वही जो है सच सही और दमदार भी, गांव कस्बा शहर नगर रुक न पाए कोई खबर, असर भी असरदार भी, खबर भी सरोकार भी, लल्लूराम.com, सच कहेंगे लल्लूराम।